बच्चों, आज हम पेट एनिमल्स सीखेंगे। पेट एनिमल्स होते हैं जो पालतू जानवर होते हैं। काव, काव मीन्स गाय। गाय हमें दूध देती है। बफेलो, बफेलो मीन्स भैंस। भैंस भी हमें दूध देती है। हॉर्स, हॉर्स मीन्स घोड़ा। घोड़ा सामान को ढोने का काम करता है। रैम, रैम मीन्स नर भेड़। भेड़ हमें ऊन देती हैं। ये पहाड़ी क्षेत्रों में ज़्यादा पाई जाती हैं। कैमल, कैमल मीन्स ऊंट। ऊंट रेगिस्तान में पाए जाते हैं, होते हैं और ये बहुत दिनों तक बिना पानी के रह सकते हैं। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। बिल्ली एक पालतू जानवर होती है। इसे लोग शौक के लिए पालते हैं। डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता। कुत्ता घर की रखवाली करता है, इसलिए इसे पाला जाता है। एलिफेंट, एलिफेंट मीन्स हाथी। हाथी भी एक पालतू जानवर होता है। डंकी, डंकी मीन्स गधा। गधा बहुत सीधा जानवर होता है और ये सामान ढोने का काम करता है। लाम्बा, लाम्बा मीन्स लाम्बा। लाम्बा अमेरिका में पाए जाते हैं। शिप, शिप मीन्स भेड़। भेड़ हमें ऊन देती हैं, इसलिए हम इन्हें पालते हैं। काल्फ, काल्फ मीन्स बछड़ा। ये गाय का बछड़ा होता है। रैट, रैट मीन्स चूहा। चूहे ज़्यादातर घरों में पाए जाते हैं जो हमारे सामान को नुकसान पहुंचाते हैं। रैबिट, रैबिट मीन्स खरगोश। खरगोश पालतू जानवर भी होता है और जंगली जानवर भी होता है। गॉट, गॉट मीन्स बकरी। बकरी घास खाती है और ये दूध देती हैं। हैन, हैन मीन्स मुर्गी। मुर्गी अंडा देती हैं और ये घरों में पाई जाती हैं। याक, याक मीन्स याक। ये जंगली भैंसा होता है। वैसे तो और वैसे घरों में भी पाले जाते हैं। ऑक्स, ऑक्स मीन्स बैल। बैल किसान के खेत जोतने का काम करता है। बुल बफेलो, ये इसे भैंसा कहते हैं और ये किसान इसे सामान ढोने के काम में लेता है। तुर्की मीन्स पेरू। पेरू एक पक्षी होती है जो डक, डक मीन्स बतख। बतख पानी में रहती हैं, इन्हें पानी बहुत पसंद होता है और ये कीट खाती हैं। डव, डव मीन्स कबूतर। कबूतर एक पक्षी होता है और ये आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब लिटिल लर्नर्स।